Welcome back to The Revolution. This is Ali Azmat sitting with Zayed Hamid. Today's show, we're going to discuss تربیت خودی کس طرح کی جاتی ہے. اس سے پہلے پچھلے شو کے اوپر بہت ساری ایسی چیزیں ڈسکس کی گئی تھیں جن کے کانسیپٹ جو ہیں وہ کلیئر نہیں تھے. بہت ساری چیزیں اس زمانے کی جو فینومیناز ہیں, جیسے ملٹی نیشنل کارپوریشنز ہیں یا ون ورلڈ آرمی یا ہمارے اپنے ملک کے اندر جو ایک تفرقہ پھیلا ہوا ہے اور جو ایک پوری اس ریجن کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک جنگ کا سما ہے, ہر طرف کوہرام مچا ہوا ہے, کہیں پہ بم پھٹ رہے ہیں, کہیں پہ ملک توڑنے کی باتیں ہو رہی ہیں. ان سب چیزوں کو سمجھنے کے لیے ہمیں ایسا لگا کہ اقبال کی پوئٹری اور اقبال کا جو ڈاکٹرن ہے وہ بہت امپورٹنٹ رول پلے کر رہا ہے. اور جسٹ بائی انڈرسٹینڈنگ ون سیلف, اسرار خودی جیسے کہ ہم نے سارے شو میں ڈسکس کریں اور آج بھی اسی کو ڈسکس کریں گے. آج ہم اس کو لے کے چلیں گے. لاسٹ شو پہ ہم نے جہاں پہ چھوڑا تھا وہ تھا تربیت خودی, اور حکیم صاحب ہمارے ساتھ ہیں ایز آلویز, از گون انلائٹن اس ود مور انفارمیشن. سو سر, تربیت خودی سے دوبارہ اسٹارٹ کرتے ہیں. جیسے علی, جیسے آپ نے کہا کہ اس وقت دنیا میں جو چیلنجز ہیں وہ اتنے فینومینل ہیں, اتنے غیر معمولی ہیں کہ جو بھی انسان یہ چاہتا ہے کہ ایک میجر رول پلے کرے ڈیسٹنی کریٹ کرنے میں, تاریخ تبدیل کرنے میں, اس ریولوشن کو اپنے کنکلوژن تک پہنچانے میں, اس کو پہلے اپنی تربیت کرنی. یہ فنڈامنٹل ایلیمنٹ ہے. اور اپنی تربیت کے لیے اقبال نے جو پہلا ڈاکومنٹ اسرار خودی کے نام سے لکھا, اس کے جو پروسیس انہوں نے بتایا کہ اپنی سیلف ریسپیکٹ اور اپنی عزت کبھی کمپرومائز نہیں کرنا, وہ ہم ڈسکس کر چکے ہیں تفصیل سے. پھر وہ شریعت کے اوپر آئے کہ انسان اپنے آپ کو شریعت میں پابند کرے تاکہ اپنے آپ کو اس ملت سے جوڑ سکے, اپنی وہ اسپرچل ریوائول کرنے کی اس کو پروسیس شروع ہو, اس کی زندگی پابند ہو, ڈسپلن ہو جائے. اور اس کے بعد وہ آئے اپنے اندر اسپرچل ڈائمنشن کی تربیت کرنے کے لیے. اور اپنی روحانی ڈائمنشن کی فنڈامنٹل پلر جو اقبال بلڈ کرتے ہیں وہ عشق پر کرتے ہیں, عشق حقیقی پہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے پیار, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار. اقبال کا یہ فینومینا, اقبال کا یہ کہنا, اقبال کی یہ بلیف کہ عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ڈائریکٹ اسپرچل ریلیشن شپ کے بغیر تم اپنے اندر اسپرچل ڈائمنشن کو بلڈ نہیں کر سکتے ہو, از سو اسٹرانگ کہ آپ اس ڈائمنشن کو اگر نکال دیں اقبال کی ڈاکٹرن سے تو پوری اقبال کی ڈاکٹرن کو لیپس ہو جاتی ہے. دہر میں عشق محمد سے اجالا کردے کی جو بات کرتے ہیں, قوت عشق سے ہر پست کو بالا کردے کی بات کرتے ہیں, کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کی بات کرتے ہیں, اور یہ فاقہ کش کے جو موت سے ڈرتا نہیں لیکن روح محمد اس کے بدن سے نکال دو, ابلیس تو نصیحت کرتا ہے اپنے چیلوں کو, ہر جگہ آپ کو اقبال کا یہی ڈاکٹرن ملے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق اور پیار کس طرح کیا جاتا ہے. اور اس کے اوپر بلڈ کر کے انسان اپنے اسپرچل ڈائمنشن کو اتنا بلڈ کرتا ہے, پھر جو فورسز اس میں آتی ہیں خلیفۃ اللہ فی الارض ہونے کی حیثیت سے وہ کیا ہوتی ہیں. پچھلی دفعہ ہم نے یہ ڈسکس کیا تھا کہ جب اقبال یہ کہتے ہیں کہ عاشقی سے سیکھ اور اپنے محبوب کو ڈھونڈ, یعنی عاشقی آموز میں محبوب طلب, چشم نوحے قلب ایوب طلب, یعنی اپنے اندر عاشق بنو. اقبال جو کانسیپٹ بار بار دیتے ہیں, دیکھیے ایک جگہ پہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے جو واقعہ ہے پورا, ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں پھینکا گیا تو اس پورے واقعے کے بارے میں اقبال کہتے ہیں کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق, عقل محو حیرت ہے لب بام ابھی, یعنی عقل کھڑی ہو کے سوچ رہی ہے کہ میں آگ میں جاؤں یا نہ جاؤں, اور جو عشق ہے وہ بے خطر کود پڑا. اقبال انسان کے وجود میں دو ڈائمنشنز کو الگ الگ کرتے ہیں, انٹلیکٹ کو اور قلب کو. اقبال کے مطابق جو انسان کے وجود میں انٹلیکٹ دیا گیا ہے, عقل دی گئی ہے, وہ اس لیے دی گئی ہے کہ انسان اس دنیا کے معاملات کو سمجھنے کی کوشش کرے, اپنی دنیا کی ایڈمنسٹریشن مینج کرے, لیکن اپنی اسپرچل ڈائمنشن کے لیے اور اللہ تعالیٰ کے تعارف کے لیے اور وہ روحانی طاقتوں کو حاصل کرنے کے لیے جو ایک بندہ مومن کے وجود میں ہوتی ہیں, اس کے لیے انٹلیکٹ نہیں چاہیے آپ کو, اس کے لیے قلب چاہیے, اسپرچویلٹی چاہیے. اور حکیم صاحب, میں آپ کی سوری میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, ایک ای میل مجھے ریسیو ہوئی, اس میں ایک صاحب جو ہیں وہ انگلینڈ, آئی وڈ آسک یور پرمیشن کہ میں یہ پڑھ لوں. یہ صاحب ہیں, ان کا نام بھی علی اشرف ہے, اور یہ I hope he's watching the show because he's asked me to ask you this question, and this is a long email, but I'm going to find, trying to find, کہ یہ یو کے میں رہتے ہیں اور اسلام آباد سے ان کا تعلق ہے, اور انہوں نے اقبال کا پاکستان دیکھا, اور ان کا یہ سوال ہے اور آپ سے, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اسپرچویلٹی از اے فلاڈ کانسیپٹ, دیر از نو سچ تھنگ ایز اسپرچویلٹی ان دس ورلڈ, اٹ از اے میتھ کریٹڈ بائی پیپل ہو ڈیڈ ناٹ وانٹ ٹو فائنڈ دا ٹروتھ آف لائف دا ہارڈ وے, اینڈ ان آرڈر ٹو جسٹیفائی دیئر اسرشنز فارم دس کانسیپٹ اینڈ سولڈ اٹ افیکٹولی.
Spirituality is a concept limits the faculties of the human body, which has been given to us by God. This body is like a machine and requires maintenance for its high performance. But by believing in spirituality, we deny our brain its true potential of seeking truth with intelligence and rationality, and exchange it with myths and fairy tales. And he carries on, based on the premise, our true and everlasting love for God can, he says that today we do not love God. Anyone who says that lies, because a human being is programmed to associate and care for something that it can only see in tangible manifestation. As we cannot see God, we claim to love Him on the principle of loving Him, or when we actually witness a personal benefit and then recall Him, and no matter what, but this contradicts with our programming and therefore does not last or hold any ground. देखिए अली, इन्होंने ये बात ये की है कि स्पिरिचुअलिटी एक फ्लॉट कॉन्सेप्ट है और एग्जिस्ट नहीं करता और इंसानों ने खुद अपनी मर्जी से बना लिया है। ऐसी बात सिर्फ वही शख्स कर सकता है जो कुरान की विजडम, कुरान की डॉक्ट्रिन और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और सीरत से वाकिफ ना हो। विद ड्यू रिस्पेक्ट, अपने दोस्त से तमाम तो रिस्पेक्ट के साथ हम इख्तलाफ करते हैं यहां पर। देखिए, इंसान का जिस्म नहीं, ये तो आम शख्स भी मानता है कि इंसान का जिस्म है, एक उसकी स्पिरिट है, एक इंसान का जिस्म है, एक इसकी रूह है। तो जब आप स्पिरिट की बात करते हैं, रूह और सोल की बात करते हैं, तो स्पिरिचुअल डायमेंशन तो आ गई फिर जी। उसका डिनाइल कैसे किया जा सकता है? स्पिरिचुअलिटी इज देयर, स्पिरिचुअलिटी इज देयर। जब आप ये बात करते हैं कि इंसान का एक जिस्म है, उसके साथ साथ कुरान जो इस्तेलाह है, कल्ब की इस्तेमाल करता है, नफ्स की इस्तेमाल करता है, कल्ब सलीम, कल्ब मुनीब, कल्ब शहीद की इस्तेलाह है, नफ्स मारा, नफ्स लवामा, नफ्स मुतमईना है, तो ये सारी की सारी इंसान की स्पिरिचुअल डायमेंशन ही है। जब कुरान बात करता है मुसलमान, मोमिन, मुत्तकी, मोहसिन, सोले, शहीद, सदीक, ये स्पिरिचुअल लेवल्स हैं इंसान के वजूद में, जो डिफाइन करते हैं कि मुसलमान ईमान के किस लेवल पर है। ये सारे फिजिकल डायमेंशंस नहीं है, ये स्पिरिचुअल डायमेंशंस है। और पूरे कुरान में वो जो वाकयात लिखे हुए हैं कि जिनके अंदर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम एक स्पिरिचुअल फोर्सेस से मुकाबला करते हैं फिरौन की ताकतों का, फिरौन के जादूगर भी स्पिरिचुअल फोर्सेस लेकर आते हैं जो शैतानी होती हैं, मूसा अलैहिस्सलाम उसके मुकाबले पे जो मिरेकल्स हैं, जो मौजजात हैं, जो कुरान जिनका जिक्र करता है, वो सारी स्पिरिचुअल फोर्सेस हैं। तो वो अबाबील कौन है कि जो अब्रहा के लश्कर पे अटैक करती हैं, छोटी छोटी चिड़िया, अलम तरह कैफा फअल रब्बुका बिअस्हाबिल फील की जो सूरत उतरा है, वो एक स्पिरिचुअल एयरफोर्स है जो एक फिजिकल आर्मर डिवीजन को तबाह कर रही है। इसी तरह हर नबी के पास हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हयात मुबारक उठा के देख लीजिए, जो पूरा डायमेंशन इंसान के स्पिरिचुअल डायमेंशन की तरबियत का है, जिसको तज़किया कहा जाता है। तो ये बात कहना कि इंसान ने स्पिरिचुअलिटी ईजाद कर ली और स्पिरिचुअलिटी कोई हकीकत नहीं है और उसको एक स्मोक स्क्रीन बना के बना लिया, अपनी असल जो उसकी कैपेबिलिटीज है उसको रोक रहे, ये कायनात की सबसे बड़ी हकीकत का डिनायल है। हाँ, जहां तक इस बात का ताल्लुक है जो उन्होंने ये कहा कि इंसान स्पिरिचुअलिटी के भी कॉन्सेप्ट वो बहुत वेरी करते हैं ना, हम इकबाल की स्पिरिचुअलिटी और ये तस्वुर की स्पिरिचुअलिटी इंसान को काम करने से, एक्शन से रोकती है और इंसान को मायूस करके घरों में और कोनों में और पहाड़ों में भेज देती है, देखिए इकबाल का ये कॉन्सेप्ट नहीं है। इकबाल की स्पिरिचुअलिटी ये कहती है कि निकल कर खानकाहों से अदा कर रस्म शब्बीरी, यानी आप अपने आप को खानकाहों से निकालकर बैटलफील्ड में आइए और पूरी दुनिया में तारीख और तकदीर खुद तब्दील कीजिए। इकबाल से ज्यादा डायनामिक कॉन्सेप्ट ऑफ स्पिरिचुअलिटी मुमकिन नहीं है कि पिछले कई सौ साल में किसी ने दिया हो। इकबाल के नजदीक आप अपनी तकदीर खुद लिखते हैं, इकबाल के नजदीक आपके लिए नामुमकिन का कोई लफ्ज नहीं होता, इकबाल के नजदीक आपकी हां और ना में दुनिया के फैसले होते हैं, आपके पास लोहो कलम होता है, आपके पास वो अल्लाह की तकदीर होती है, जो आप चाहते हैं अपने लिए लिख लेते हैं। इससे ज्यादा डायनामिक कॉन्सेप्ट इंसान ने पैदा नहीं किया, ये मायूसी का नहीं, ये एग्रेसिव एक्शन का, एग्रेसिव एक्शन का। आई मीन, एंड स्टिल स्पिरिचुअल, स्पिरिचुअल इट डजंट मीन दैट इट्स वायलेंट, नो, इट्स एग्रेसिव, यस, बट नॉट वायलेंट। वी गोना टेक अ ब्रेक एंड आफ्टर ब्रेक वी गोना कंटिन्यू दिस। वेलकम बैक टू द रेवोल्यूशन। जैसा कि हम डिस्कस कर रहे थे आगे तरबियत खुदी, जब एक सवाल से पहले हम उसके ऊपर देखिए, उस सवाल में उन्होंने एक बात यह भी कही थी कि अल्लाह ताला तो एक एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट है, नजर नहीं आता, इंसान कैसे प्यार कर सकता है अल्लाह ताला को। किसी हद तक इस बात से हम एग्री करते हैं, क्योंकि कुरान और सुन्नत में भी हमें यही बात बताई जाती है कि जब तुम ये दावा करते हो कि तुम अल्लाह से प्यार कर रहे हो, तो उसकी मैनिफेस्टेशन ये होती है कि तुम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार कर रहे हो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी क्लियर कट अपनी हदीस में फरमाया है, वाज़ह हदीस में है कि तुम में कोई शख्स मोमिन नहीं हो सकता जब तक मेरी जात, यानी अल्लाह के रसूल की जात, सबसे ज्यादा महबूब ना हो जाए उसको, यानी उसकी जान, उसका माल, उसकी इज्जत, आबरू, सब कुछ वो अल्लाह के रसूल पर कुर्बान करते। एंड दिस इज द फंडामेंटल ऑफ डेवलपमेंट ऑफ स्पिरिचुअलिटी, अदब रसूल, इश्क रसूल। एंड इकबाल ने भी सारी फाउंडेशन इस पर बिल्ड किए। फिर वो आगे ये कहते हैं कि जब तुम
इश्क रसूल की बात करते हो, अब किसी से मोहब्बत करते हो, शदीद मोहब्बत करते हो, अपने आप को फिदा और फना कर देते हो, जब तुम इस कॉन्सेप्ट पे आते हो उनकी मोहब्बत और प्यार की वजह से कि अपना सब कुछ उन पर कुर्बान करना चाहते हो, तो फिर तुम एक उस नॉर्मल डोमेन से निकलकर उस रूहानी डोमेन में आ जाते हो कि जो क्या करती है, जब खुद ही मोहब्बत से मुस्तहकम हो जाती है, जब तुम्हारी खुद ही मोहब्बत से मुस्तहकम होती है। ये खुदी की हिफाजत, यकीन मोहकम अमल पहम मोहब्बत फातह आलम, जहाद जिंदगानी में है ये मर्दों की शमशीर है, मोहब्बत फातह आलम, एक ऐसी मोहब्बत। देखिए खुदी नफरत से बिल्ड नहीं होती, ये कौन सी मोहब्बत है जो फिल्मों में जो गाने गाते हैं वो वाली मोहब्बत, खुदी हेटरेट से बिल्ड नहीं होती, खुदी नफरत से। देखिए एक तरीका ये है कि इंसानों को कुफर को बुरा कहा जाए, गालियां दी जाए, इंसानों से नफरत की जाए, उनके इंसानों से भी हर वक्त गुस्से में रहा जाए, हर वक्त गुस्से में रहा जाए, इंसान की खुदी कोई भी पॉजिटिव उसमें चीज नहीं आएगी, इससे बिल्ड नहीं होती। खुदी एक पॉजिटिव फोर्स फील्ड है, उसके लिए उसको पॉजिटिवली डायरेक्ट करना होता है, और सबसे पॉजिटिव फोर्स इश्क प्यार मोहब्बत है। और ये जैसे आपने कहा फिल्मों वाली मोहब्बत नहीं, इंडियन फिल्मों में आती है, ये वो लस्ट होता है, दैट्स नॉट लव, वो जिसको लव कहते हैं दैट्स लस्ट। इसके हकीकी और इसके मजाजी में बहुत फर्क है, जो है जिसमें इंसान प्योरिफाइड, एक मुतबर, एक मुबारक, एक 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 तस्किए के साथ, एक प्योरिटी के साथ प्यार करता है डिवाइन वैल्यूज के लिए और आला मकसद से, आला हस्ती से, जब अल्लाह के रसूल से या हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करने वाले किसी फकीर या दरवेश से आप एक ऐसा मोहब्बत का ताल्लुक कायम करते हैं जो सिर्फ अल्लाह के लिए होता है, अल्हुब्बुलिल्लाह वल्बुज़लिल्लाह, मोहब्बत भी अल्लाह के लिए, नफरत भी अल्लाह के लिए, देन यू कम इन टू दैट डोमेन। कि इकबाल कहते हैं कि उस शदीद मोहब्बत के नतीजे में, देखिए जब किसी से मोहब्बत होती है, आपको अपने बच्चे से मोहब्बत होती है, बेटे को आपसे मोहब्बत होती है, तो आप उसको अपना वारिस बना देते हैं, ऐसा होता है या नहीं? बिल्कुल बिल्कुल। आप उसको अपनी गाड़ी की चाबी भी दे देंगे, अपने घर के डॉक्यूमेंट भी दे देंगे, बैंक अकाउंट भी दे देंगे, बिकॉज ही लव यू सो मच एंड यू लव हिम सो मच। इंसान जब एक तरफ बाजार में, दुकानों पर आपने देखा, बाजार में आप जाते हैं, आप चैरिटी देते हैं, चंदा दे, 100 रुपए दे दिए, 50 रुपए दे दिए, जो आपसे मांगता है कुछ ना कुछ बेशक उसको दे देते हैं, लेकिन अपना वारिस नहीं बनाते। वारिस किसको बनाते हैं आप? जिससे आपको शदीद प्यार होता है, जो आपसे शदीद प्यार करता है। इसी तरह अल्लाह ताला अपना वारिस उस अपने बंदे को बनाता है कि जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इंतहा दर्जे का इश्क और प्यार करता है। और फिर इकबाल यहां पर कहते हैं, जो हुजूर की विरासत लेनी है, अगर तुम ये चाहते हो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से नुमाइंदगी, खिलाफत तुमको मिले, अल्लाह की तरफ से तुम खलीफतुल अर्द दुनिया में एस्टैब्लिश हो, तो फिर अपने इश्क और मोहब्बत को इतना बिल्ड करो कि जब खुद ही मोहब्बत से मुस्तहकम होती है तो जमाने की फरमारवा बन जाती है, फिर ये पूरी कायनात पर हुकूमत करती है, और फिर उसका मकाम ये होता है। और ये बड़ा खूबसूरत हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मौजे के हवाले से इकबाल ने यह बात की है, कहते हैं, पंजाए हु पंजाए हक में शवद, माह अज अंगुष्टे हु शक में शवद, उनका हाथ अल्लाह का हाथ बन जाता है और चांद उनके एक इशारे से दो टुकड़े हो जाता है। इसी आपको याद है जंगे बदर के मौके पर हजूर ने मट्टी उठा के फेंकी कुफार के ऊपर, तो अल्लाह ताला ने उससे कहा, वमा रमे के जा रमे तो वलाकिन अल्लाह रमा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने ये मट्टी नहीं फेंकी, ये अल्लाह ने फेंकी। और फिर इकबाल कहते हैं कि वो इतनी ताकत उनके वजूद में होती है कि जब वो इशारा करते हैं तो चांद दो टुकड़े होकर रह जाता है। देखिए इससे ज्यादा डायनेमिक और मोस्ट पावरफुल फोर्स तो कायनात में नहीं हो सकती कि जब आप एलिमेंट्स को कंट्रोल करना शुरू कर दें, जब आप आपके हुक्म से चांद दो टुकड़े हो जाए, जब आपके हुक्म से हवा चलने लगे, सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म से हवा चलती थी ना, वो चरिंद परिंद जानवरों की आवाजें उनकी जबानें सुना करते थे, समझा करते थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम के जो एक दरबारी थे, एक वजीर, जिन्होंने मलका का तख्त एक सेकंड में उठा के यमन से उनके दरबार में लेकर आ गए इंस्टेंटेनियसली, यानी ट्रांसलोकेशन ऑफ फिजिकल ऑब्जेक्ट टुक प्लेस। They're talking about that stuff now. They're talking about that stuff now. Scientifically, it's और ये सारा कुछ हजारों साल पहले स्पिरिचुअल फोर्सेस से हो रहा था, जब इंसान की स्पिरिचुअलिटी इतनी बिल्ट होती, डेवलप थी। बाद के आने वाले दौर में जब इंसान अपने इंसानी गफलतों में पड़ता चला गया, स्पिरिचुअल फोर्सेस उगम करता गया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और शरीयत में दोनों चीजें बैलेंस की गई हैं। आपको शरीयत पे भी चलना है, स्पिरिचुअल फोर्सेस को भी साथ लेकर चलना है। स्पिरिचुअलिटी पे चलने का मतलब यह नहीं है कि आप शरीयत तर्क कर दें, जैसे इजहार खुदी में शुरू में इकबाल ने कहा है कि यू हैव कि अपने आप को पाबंद करो शरीयत में, और शरीयत में चलने का मतलब यह नहीं है कि आप स्पिरिचुअल डायमेंशन को इग्नोर कर दें। अगर आप सिर्फ शरीयत में चलेंगे और स्पिरिचुअल डायमेंशन को इग्नोर करेंगे तो हम कहते हैं कि आप मुसलमान यहूदी बन जाएंगे, मुस्लिम ज्यू, बिकॉज ज्यूज ने यही किया कि ज्यूज ने लॉ को इतना फॉलो किया कि लव भूल गए, और ईसाइयों ने यह किया कि लव को इतना फॉलो किया कि लॉ भूल गए। आपको शरीयत और मोहब्बत साथ लेके चलनी है। इश्क और शरीयत जब तक साथ ना चले, उस वक्त तक शरीयत और दीन मुकम्मल नहीं होता, परफेक्शन नहीं आती। एंड दिस इज व्हाट द मैसेज ऑफ इकबाल इज। हकीम साहब, मैं आपसे एक बड़ा एक शायद दिस कुड बी ट्रिकी क्वेश्चन, आई डोंट नो इफ आई शुड आस्क दैट, लेकिन इसमें ये कोई भी फॉर एग्जांपल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने अपना कोई वारिस
इस तरह रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से जिसको कहते हैं, जो बार बार हम एक टर्म है उसको बड़े लूजली यूज करते हैं, द ऑर्गेनाइज्ड रिलीजन, उन्होंने अपना कोई वारिस, यानी कि जिस तरह के एक बादशाह होता है वो अपने जब छोड़ता है तो उसके बाद उसका बेटा वारिस बनता है, और जो कि आपने विरासत की बात भी की, तो उन्होंने कोई ऐसी विरासत किसी के लिए भी नहीं छोड़ी कि यू कैन टेक द रिलीजन एंड बी द किंग ऑल बी ऑल एंड है. तो मेरे ख्याल से उन्होंने अपनी वफात से पहले ये सोचा था कि इफ आई लीव विरासत किसी को अगर मैं छोड़ गया तो दे माइट टेक इट समवेयर एल्स, द होल कॉन्सेप्ट ऑफ व्हाट ही इज ट्राइंग टू डू. विरासत तो हुजूर ने छोड़ी अपनी, और ये फरमाया कि जो नबियों के वारिस होते हैं वो उलमा होते हैं, स्कॉलर्स. लेकिन स्कॉलर की डेफिनेशन वो महदूद नहीं है कि जो हमारे यहां आज जी नॉलेजेबल मैन, जिसको इल्म होता है, जिसको दीन का भी इल्म है, दुनिया का भी इल्म है, रूहानियत का भी इल्म है, स्पिरिचुअलिटी का भी इल्म है, शरीयत का भी इल्म है, फिका का भी इल्म है, ये कॉम्प्रिहेंसिव पर्सनालिटी नबियों के वारिस होते हैं. यानी जब हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का जो खिताब था वो खलीफतुर रसूल था. खलीफतुर रसूल होने का मतलब यही है कि आप हुजूर के वारिस हैं, हुजूर के खलीफा हैं. मगर उस वक्त अगर आप एक चीज नोट करेंगे कि जो तीन पावरफुल फोर्सेज हैं जो माशरे में एक इस्लामिक सोसाइटी को क्रिएट करती हैं, देखिए, दीनी कयादत, रूहानी कयादत और सियासी कयादत, फौजी कयादत, यानी पॉलिटिकल फोर, पॉलिटिकल लीडरशिप, स्पिरिचुअल लीडरशिप और रिलीजियस लीडरशिप, वो तीनों खुलफाए राशिदीन में जमा थी. हजरत अबू बकर सदीक वाज आल्सो सुप्रीम कमांडर, आल्सो द कमांडर इन चीफ, आल्सो द मुस्लिम लीडर, आल्सो द स्पिरिचुअल मेंटर, आल्सो द रिलीजियस स्कॉलर. यानी सब कुछ एक वजूद में. खिलाफत राशिदा इसीलिए कहते हैं उसको, खिलाफत राशिदा का मतलब यही है कि ये तीनों फोर्सेज, स्पिरिचुअल, रिलीजियस और पॉलिटिकल, एक वजूद में जमा है. बाद में आने वाले दौर में ये हुआ कि ये तीनों फोर्सेज अलग अलग हो गई. स्पिरिचुअल डायमेंशन चली गई, स्पिरिचुअल उन लोगों के पास कि जो स्पिरिचुअलिटी में स्पेशलाइज करते थे, शेख अब्दुल कादिर जिलानी हैं, जुनैद बगदादी हैं, हसन बसरी हैं, और वो पूरे सिलसिले ये जो हमारे यहां हिंदुस्तान में भी पहुंचे वो स्पिरिचुअल लोगों के, मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, दातागंज बनगंज बख्श हैं, फरीदुद्दीन गंजशकर हैं, निजामुद्दीन औलिया हैं, वो तमाम लोग जिन्होंने स्पिरिचुअल डायमेंशन को संभाला. इसी तरह जो रिलीजियस लीडरशिप थी वो अलग हो गई, वो इमाम अहमद बिन हंबल, इमाम मालिक, इमाम शाफी, इमाम अबू हनीफा, उन तमाम बुजुर्गों ने संभाल ली. फिका, इंसान इस्लामिक लॉ डेवलप किया, फिका डेवलप किया, और पॉलिटिकल लीडरशिप अलग हो गई, जो हुकूमतें अलग चली गई. अब जो इकबाल जिस कॉन्सेप्ट की बात करते हैं कि दोबारा ये तीनों डायमेंशन एक वजूद में जब जमा होंगी तो वो एक ऐसी लीडरशिप होगी जो दुनिया में एक ग्लोबल कॉस्मिक चेंज लेकर आएगी. स्पिरिचुअल, पॉलिटिकल और रिलीजियस हैज टू बी कंबाइंड इन टू वन. Very intense. We're going to take a break. Once we come back, I'm going to ask him another tricky question. Welcome back to the revolution. Jaisa ki hum isse pehle discuss kar rahe the aur badi garma garam mazedar baat chal rahi thi. Mera ab jo next sawal aapse hai wo bada shayad jo baar baar main is sawal ke upar aata hu, because we as a nation seem to be stuck on that. Wo jo hamare पास्ट लॉरल्स हैं उसके ऊपर भी थोड़ा सा हम रिलाय करते हैं कि महमूद गजनवी और ये और वो, इन सब लोगों की बात करते हैं, लेकिन पिछले 50 साल या 100 साल में कोई भी ऐसा लीडर या कोई ऐसा मर्द मोमिन हमारे में से बजाहिर नहीं निकला. किसी ने जो हमारे ऊपर अब एक ऑर्गेनाइज रिलीजन या इंस्टीट्यूट जो मुसलत कर दिया गया है इन शेप ऑफ हाउस ऑफ साउद, यानी उससे पहले तो हजाज था और वो उसके बाद ये बेसिकली सारी रिलीजियस पावर फॉर द परसेप्शन ऑफ द वर्ल्ड इज बीन गिवन टू द हाउस ऑफ साउद बिकॉज वो हरमैनुल शरीफ हैं और जो भी अपने आप को कहलाते हैं, एंड बींग सो करप्ट एज दे आर, और जितने अयाश हैं और जितने वो जितने बड़े गुलाम ज़ायनिस्ट लॉबी के वो लोग हैं, शायद ही मुसलमान, और मेरे ख्याल से मुसलमानों को वीक करने में उनको सल्तनत उस्मानिया को तबाह करने में भी इन लोगों का हाथ है, अरब्स का, और उसके बाद उनको कहा गया कि तुम अगर हमारा साथ दोगे कि हम इस खिलाफत उस्मानिया को तबाह करें और फिर वापस ये पावर स्ट्रक्चर जो है सारा वो तुम्हें दिया जाएगा ताकि तुम इस पूरे एज एन ऑर्गेनाइज रिलीजन यू कैन कंट्रोल द होल ग्लोब एज द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ यू नो रिलीजन ऑफ इस्लाम, एंड ऑब्वियसली दैट इज टेकन अस टू अ न्यू जिसको कहते हैं लोज पे ले गया हमें एज नेशन. हमें मुसलमान हम अपने ऊपर भी यकीन नहीं रखते किसी किस्म का. हम अपने मौलाना हजरात से, अपने लीडर्स से, अपने मिलिट्री, जो आप चीजें कह रहे हैं कि तीनों को इकट्ठा होना बहुत जरूरी है, तो ये सारा इस फिनोमेना का हिस्सा है. ये आप इसके बारे में क्या कहेंगे?
अली, ये ट्रेजिडीज हैं मुस्लिम उम्मत की, ये सारी बातें जो आप कह रहे हैं ये उस दौर की हैं कि जब मुसलमान अपने जवाल के आखिरी हद पर पहुंच चुके थे और खिलाफत उस्मानिया का मरकज टूट गया। इकबाल ने जो डिफाइन किया था कि अब अल्लाह ताला जिससे काम लेगा वह उस वजूद में जुनैदी और अर्धशेरी इकट्ठी होगी। देखिए जुनैदी से मतलब है हजरत जुनैद बगदादी यानी स्पिरिचुअलिटी, अर्धशेर ईरान का एक बड़ा बादशाह था, पॉलिटिकल और मिलिट्री पावर। इकबाल का कॉन्सेप्ट यह है कि जब कोई मुस्लिम लीडर जिसके पास पॉलिटिकल और मिलिट्री पावर होगी और साथ साथ वो स्पिरिचुअली इतना इनलाइटेंड होगा कि अल्लाह का वली होगा, जब ये दोनों फोर्सेस कन्वर्ज करेंगे एक वजूद में, तो इसको खिलाफत कहा जाएगा। ये रिवाइवलिस्ट मूवमेंट वो होगी जो एक्चुअल चेंज लेकर आएगी। उससे पहले होता यह है कि अगर आप एक सेक्युलर, चाहे डिक्टेटरशिप हो या डेमोक्रेसी हो, अगर सेक्युलर है वो, जुदा हो दीन सियासत से, तो रह जाती है चंगेजी। अगर आप दीन को सियासत से अलग करते हो तो उसके बाद चंगेज खान है। दुनिया की सबसे बड़ी चंगेज खानी ताकतें आज की जो है वो डेमोक्रेसीज हैं, अमेरिका है, ब्रिटेन हो, और हमें भी बनाने की, इंडिया हो, जो अपने आप को डेमोक्रेसी कहते हैं, ये दुनिया की सबसे बदकार बदतरीन फसादी कुवतें हैं। ये कॉन्सेप्ट हमें बेचे गए हैं, रोज ड्रिल किए जा रहे हैं हमारे, और हमें कहते हैं कि डेमोक्रेसी सिविलाइज्ड होती है। इनसे बड़े दहशतगर्द नहीं पैदा किए इंसान ने कभी आज तक। तो ये चूंकि वजह क्या है, डेमोक्रेसी या डिक्टेटरशिप वजह नहीं है, वजह यह है कि ये दीन से अलग हो गए जब से इन्होंने सेकुलर रियासतें बनाई, जब से इन्होंने स्टेट और चर्च को अलग किया। क्योंकि दीन मोरालिटी देता है, इखलाकियात जितनी भी है, इखलाकियात, अच्छाई बुराई, हराम हलाल, क्या करना है क्या नहीं करना, कानून भी उनकी रोशनी में बनता है, और कानून भी उसकी रोशनी में। ये जियो पॉलिटिक्स का काम नहीं है, ये स्पिरिचुअल डायमेंशन के काम है, ये रिलीजियस डायमेंशन का काम है, ये अल्लाह के दीन का, ये स्क्रिप्चर्स का काम है। ईसाइत जब बाइबल प्रैक्टिकली कंट्रोल लूज कर गई बादशाहतों से, बादशाहों ने अलग कर लिया अपने आप को, तो उसके बाद चर्च अलग हो गया, बादशाह अलग हो गए, और उसके बाद हर चीज आपे से बाहर हो गई। द सोल्यूशन लाइज इन ब्रिंगिंग बैक, ये जुदा हो दी सियासत से का जो कॉन्सेप्ट है, सेकुलरिज्म का जो कॉन्सेप्ट है, सियासत कि दीन एक मजहब एक प्राइवेट मामला, इसको सियासत में नहीं आना चाहिए। क्यों नहीं आना चाहिए? दीन आया इसीलिए कि सियासत भी कंट्रोल करे, इकोनॉमी भी कंट्रोल करे, सोसाइटी भी कंट्रोल करे, और इंसान के मॉरल, स्पिरिचुअल, फिजिकल तमाम डायमेंशन को इसकी तरफ से गाइडलाइंस मिले। अब देखिए, जो भी शख्स ये काम करना चाहता है उसका प्रोसेस क्या होगा? इकबाल अगेन प्रोसेस एबिनिशियो शुरू से क्या देते हैं कि पहले अपने अंदर पॉन्डर करो, नहीं, उस खुदी को डेवलप करने का तरीका, अपने अंदर देखो। मिसाल वो ये देते हैं कि जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मिशन का आगाज किया तो पहले गारे हिरा पे जाके तवील अरसा गुजारा। गारे हिरा अगर आप जाके देखो, मक्के के पास एक बहुत ऊंची पहाड़ी है, उस पर करीबन 1.5-2 घंटे लगते हैं चढ़ने में, और एक छोटा सा केव है, और उस जमाने में आज भी जिस पर चढ़ना मुश्किल है और इतना वीरान है कि वहां जाते खौफ महसूस होता है आदमी को। 1400 साल पहले हजूर हफ्तों महीनों वहां जाके रहा करते थे, और उस सॉलिट्यूड में क्या हो रहा होता था, उस सॉलिट्यूड में क्या चीजें आ रही होती थी, पूरी दुनिया से अपने आप को काट के जब इंसान अपनी सारी एनर्जीज को फोकस करता है अल्लाह की तरफ, सारी एनर्जीज को अपनी उस फ्रीक्वेंसीज को, उस पूरी कायनात की फ्रीक्वेंसीज के साथ मिलाता है, तो फिर वो उसको वो एनर्जीज आनी शुरू होती हैं, वो डिवाइन फोर्सेज आनी शुरू होती हैं, जो अल्टीमेटली उनके सामने जिब्रील की शक्ल में नाजिल हुए। इकबाल, क्या आप ये कहते हैं कि दिस इज ऑल सिंबॉलिक? नॉट सिंबॉलिक, इट्स रियल, इट्स फिजिकल। इकबाल इसको ये डिफाइन करते हैं, देखिए, कि वो कहते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हिरा के पहाड़ी पे खिलवत इख्तियार की, जो तन्हाई इख्तियार की, उसके बाद इस काबिल हुए कि पूरी दुनिया में हुकूमत कायम कर सके। यानी बेसिकली कहने का मकसद ये है, अपने अंदर देखो, अपनी जिस तूफानी जिंदगी में आजकल हम गुजर रहे हैं, जॉब्स, करियर, नौकरी, पूरी दुनिया का एक तूफान मचाया हुआ है हमने, जो हमें सांस नहीं लेने देता 2 मिनट के लिए। वेट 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 वेट, थिंक विद इन योर सेल्फ, सोचो चाहते क्या हो, फोकस योर लाइफ, व्हाट डू यू वांट। तो जो शख्स एक दफा ये डिसाइड करे सोच के कि मैं किस जिंदगी के पीछे दौड़ रहा हूं, बीए किया, नौकर हुई, पेंशन मिली और मर गए, मेरी सारी जिंदगी का फोकस सिर्फ ये है कि मैं रुपया कमाऊं, नौकरी में इसलिए पढ़ता मैं इसलिए हूं कि मुझे जॉब बेहतर कहां पे मिलेगी, पैसा कहां से मिलेगा, सारी जिंदगी मेरा सिर्फ ये फोकस है कि मैं शादी किस औरत से करूंगा, घर कहां बनाऊंगा, गाड़ी कौन सी खरीदूंगा, और कैमरा मेरे पास कौन सा होना चाहिए, और छुट्टियां गुजारने मैं किस आइलैंड पे जाऊंगा, इसके अलावा जिंदगी का कोई मकसद नहीं। कहते वेट वेट वेट, रुक जाओ, सोचो, गौर करो, देखो चाहते क्या हो। इसके बाद जब तुम कोई तब्दीली लाना चाहते हो तो पहले अपना फोकस दुरुस्त करो, क्योंकि मुसलमान असल में, हर मुसलमान असल में रिफ्लेक्शन है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर की। वो कहते ये हैं कि मुसलमान का वजूद आपकी तजल्लीगाह है, आपकी गर्दरा से कई तूर पैदा होते हैं, यानी हर मुसलमान शुड रिफ्लेक्ट रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुना कि तुम जब उस रस्ते पे चलोगे तो वो नूर, वो एनर्जी, वो फोर्स फील्ड्स तुम्हारे अंदर नजर आनी चाहिए, क्योंकि हर मुसलमान इस काबिल है कि जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से जाके कलाम किया था, बात की थी, हर मुसलमान अल्लाह ताला से बात कर सकता है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे चल के। इमेजिन द पावर दैट यू विल गेट व्हेन यू हैव अ डायरेक्ट कनेक्शन विद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड अल्लाह सुब्हानहू व तआला। एंड ही सेज, लेकिन
इसको अचीव करने का तरीका यह है कि यू हैव टू फाइंड अ टीचर, एक उस्ताद, एक दोस्त ढूंढना पड़ेगा, मुर्शिद तलाश करना पड़ेगा। बिकॉज जिस तरह हुजूर ने आगे तरबियत की है, इस तरह आगे ऐसे स्पिरिचुअली एलिवेटेड लोग होंगे कि जिनकी तरबियत से तुम उस मकाम को हासिल करोगे। तो लेकिन वार्निंग ये देते हैं कि देखो, दरवेशों के दिल को कभी जख्मी नहीं करना। अल्लाह के फकीर बंदे तुम्हें ऐसे बंदे जो मिले, कभी इनको दुख नहीं देना, तकलीफ नहीं देना, क्योंकि अल्लाह के ऐसे नेक बंदे को जिससे अल्लाह उसके रसूल प्यार करते हैं और जो तुम्हारी तरबियत कर सकता है, जिसको इकबाल कहते हैं कि निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती है तकदीरें, ऐसा मर्द मोमिन जिसकी निगाह से तकदीर बदले, तुम अगर उसको तकलीफ पहुंचाओगे तो ऐसे ही जैसे अपने आप को आग में डालना है। ख्वेश रहा दरात से सूजा मदन, ये इस तरह है कि जैसे अपने आप को तुम आग में डालो, ऐसा मत करना। डोंट डू दिस। अल्लाह के बंदों का अदब करो, रिस्पेक्ट, बी रिस्पेक्टफुल टू दोज पीपल हु हैव अचीव्ड द लेवल ऑफ स्पिरिचुअलिटी। वी विल टीच यू, हु विल टीच यू दिस जर्नी, एंड एवरीवन कैन टीच यू समथिंग। एवरीवन कैन टीच यू, बट देयर सर्टेन पीपल हु स्पेशलाइज, जिस तरह जुनैद बगदादी, हसन बसरी, शेख अब्दुल कादिर जिलानी, बाबा मोइनुद्दीन चिश्ती, अली हजवेरी या निजामुद्दीन औलिया, ये लोग तो एक्सीलेंस पे हैं। ये वो लोग हैं कि जो लाखों को जिन्होंने मुसलमान किया, और जिनसे आगे मशले रहा अल्लामा इकबाल ने भी, जिनसे आगे जलालुद्दीन रूमी, और वो पूरा ट्रेड चलता है। तो ये नॉलेज डजंट बिगिन फ्रॉम, वो एक पूरा खजाना कहीं से आया होता। और कमाल ये है अली कि ऐसे लोग दुनिया में खत्म नहीं होते, नहीं होते, लेकिन आपको तलाश करने पड़ते हैं, इसलिए कि गली के चौक पे भी नहीं बैठे होते, इन्होंने दुकानें नहीं सजाई होती। ये लोग कोई बड़े बड़े दुकानें खोल के नहीं बैठे हुए लोगों को इन्वाइट करके पैसे लेने के लिए कि आप आइए हमारे पास इश्तहार लगा के। ये अल्लाह के बंदे छुपे हुए होंगे, इनको तलाश करो। तो कहते ही हैं कि अपनी छोटी सी मट्टी को एनर्जाइज कर लो, डेवलप द केमिस्ट्री विद इन इटसेल्फ, किसी मर्द कामिल के आस्थान पर जाकर बैठ जाओ, यानी किसी ऐसे मर्द कामिल, मुर्शिद, उस्ताद, टीचर, गाइड के पास जाकर बैठ जाओ जो तुम्हारी मिट्टी को, वो एक अल्केमिस्ट के नाम से एक किताब, पोलो पहलो की बड़ी मशहूर आई थी, पाउलो जो बड़ी मशहूर किताब थी, जिसके अंदर वो लड़का वो अल्केमिस्ट को तलाश कर रहा होता है, समबडी हु एनर्जाइजेस हिम, जो उसको राज बता दे जिंदगी का। तो वो यही कह रहे हैं, किसी कीमियागर के पास जाकर बैठ जाओ, किसी ऐसे मुर्शिद के पास जाकर बैठ जाओ जो तुम्हें गाइड करे। एक बात याद रखिएगा कि स्पिरिचुअल जर्नी के लिए आपको स्पिरिचुअल टीचर चाहिए, जिस तरह फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स के लिए आपको ऐसे टीचर चाहिए जो फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स आपसे बेहतर जानते हो और आपको पढ़ा सकें। इसी तरह फॉर अ स्पिरिचुअल जर्नी, फिका के लिए लॉ डिफरेंट है, स्पिरिचुअल जर्नी के लिए टीचर्स अलग हैं। ऐसे लोग हैं, तलाश करें। और हर एज में रहे हैं, हर एज में है, और आज भी, और आज भी हैं, और उन लोगों को सेलिब्रेट करना बहुत जरूरी है। इसके साथ ही हम एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आके वी गोना कंटिन्यू। वेलकम बैक टू द रेवोल्यूशन। बहुत जबरदस्त इंटेंस बातें चल रही हैं, तो विदाउट एनी फर्दर डिले, जी देखिए, दिस इज द मोस्ट फंडामेंटल एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट एलिमेंट, कि अगर आप एक रूहानी डायमेंशन पर चलना चाहते हो तो पहले डिसाइड एंड थिंक विद, अपने गारे हिरा में जाओ, गो इन योर ओन गारे हिरा, एवरीबडी हैज अ गारे हिरा ऑफ हिज ओन। गारे हिरा का मतलब यह है कि पूरी दुनिया से अपने आप को काट के एक लम्हे के लिए रुक के सोचो कि मेरी जिंदगी किस तरफ जा रही है। एंड वंस यू डिसाइड कि मैंने स्पिरिचुअल डायमेंशन पर चलना है, अपनी खुद ही को रिवाइव करना है, अपने आप को डेवलप करना है, देन ऑल्सो लुक फॉर समबडी कि जो ऑलरेडी सफर पर चल चुका हो, जो तुम्हें गाइड कर सकते। और अल्लामा इकबाल बजाते खुद, देखिए बास कलाम ऐसे होते हैं, बुजुर्ग जब ये किताबें लिखते हैं ना, जब ये बुजुर्गों ने किताबें लिखी होती है तो उस कलाम में बरकत होती है, और आप उस किताब को पढ़ के ही एनर्जाइज हो जाते हैं। जो बास किताबें आपके वजूद पे इतना इफेक्ट करती है, कुलियात इकबाल उसमें से एक है, बजाते खुद कुरान पाक इसमें से एक है। कुरान पाक पढ़ के इंसान के वजूद को, तिलावत सुन के इंसान का केमिस्ट्री चेंज होना शुरू हो जाती है। तो इसी तरह अल्लाह के बंदे भी ऐसे होते हैं कि जिनके अंदर इतनी एनर्जी होती है, इतनी फोर्स फील्ड होती है कि जब आप उनके साथ बैठते हैं जाके, तो थोड़ी देर के बाद आपको करना पड़ता है, व्हाट वाज दैट, दैट्स हाउ आई फील व्हेन आई एम विद यू, दैट्स हाउ आई फील व्हेन आई एम विद यू, वेल बट देयर आर सो मेनी पीपल हु डू दैट टू मी, एग्जैक्टली, आई मीन दैट द ट्रेल नेवर स्टॉप एंड आई होपफुली इट डजंट स्टॉप। आपसे जो सीखते हैं वो हम भी किसी से रिस्क सीख के तकसीम कर रहे हैं ना। हमारे भी बुजुर्ग उस्ताद बड़े हैं कि जिन्होंने हमें कुछ सिखाया, वरना नाउज़ुबिल्लाह ये सब चीज अपने इल्म से सीखी हुई तो नहीं होती है। कोई इंसान अगर तकब्बुर ये करे कि मैंने कुव्वत बाजू से ये सब सीखा है तो वो झूठ बोलेगा, क्योंकि ये अल्लाह का करम और एहसान के सलाह कुछ भी नहीं होता। तो लेकिन इस रास्ते पे चलने के लिए आपको ऐसे दोस्त तलाश करने पड़ते हैं। देन व्हाट हैपन, फिर इकबाल ये कहते हैं कि देखो ये मुश्किल सफर है, वी रियलाइज, क्योंकि हालात जो आजकल हैं वो क्या हैं, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, जिसमें इकबाल डिफाइन करते हैं कि आजकल के जो हालात तुम्हें नजर आएंगे वो तुम्हें ये नजर आएंगे कि हमने अपने काबा को बुतों से आबाद किया हुआ है। वो बात जो हमने शुरू में कही थी कि 360 बुत जो काबे में उस वक्त थे, आज भी हमारे माशरे में 360 बुत हैं, हमारे दिलों में 360 बुत हैं, हमारे माशरे में 360 बुत हैं। खंदजन कुफर अस्त बर इस्लाम, कुफर का हाल यह है कि हमारे इस्लाम पर हंस रहा है, दे लाफिंग एट अस,
कि यानी किस किस्म के मुसलमान हैं, इनके बाप दादा पूरी दुनिया फतह करते थे और इनका हाल ये कि ये हुब्ब दुनिया करायतुल मौत में मुब्तला है, दुनिया की मोहब्बत में है, मौत से खौफ खाते हैं, बुजदिल बगैरत बेशरम हुए हैं और कुफर हमसे रोब नहीं खाता। दे नॉट अफ्रेड ऑफ अस, दे नॉट स्केर्ड ऑफ अस। जब मुसलमान इतने बेशर्मी की हालत में आ जाए कि जो एनवायरमेंट है हमारे अतराफ में, तो इस माहौल में किसी से यह कहना कि स्टैंड लेके अपनी इज्जत और खुदी और इज्जत वकार के लिए डिग्निटी के लिए स्टैंड लो, तो लोग उससे ये कहेंगे कि ये पागल है, और जो स्टैंड लेगा उसको कहेंगे इसके पीछे कोई ना कोई एजेंसीज होंगी जब ही स्टैंड ले रहा है, वरना इंसान में एज इफ आज के दौर में बंदे एजेंसियों के बगैर कोई काम, एजेंसियों के बगैर या आज के दौर में क्या अल्लाह के गैरतमंद बंदे खत्म हो गए? इज दिस व्हाट पीपल आर सेइंग? दैट्स एग्जैक्टली व्हाट दे सेइंग। और वो जो हम जो बातें कर रहे हैं उनके लिए एक अनहोनी बात है, कहते ये बातें तो हो ही नहीं सकती जो आप बातें कर रहे हैं। तो आप कह रहे हैं कि वी चेंज ऑल आर लाइव्स, वी टर्न इन टू यू नो सम फनेटिक, वो ये इसको इस तरह पिक्चर करते हैं। एक बात याद रखो, अगर इस्लामिक हिस्ट्री आप उठा के देखिए, हमारे जितने बुजुर्ग गुजरे हैं यानी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जितने साहबा मुसलमान हुए हैं, उन्होंने जिंदगी के 20-30-40 साल गुजार लिए थे कुफर में, उसके बाद यू टर्न किया। दे हैव ऑल मेड यू टर्न इन देयर लाइफ आफ्टर दे हैड पास 30-40 ईयर्स ऑफ देयर लाइफ। तो जिंदगी में इंसान यू टर्न करता है, आदि उम्र में करता है। दैट्स हैपनिंग टू मी नाउ, राइट नाउ, हैपनिंग टू ऑल ऑफ अस। वी ऑल मेक मेजर डिसीजन। अब जब भी किसी साहबी ने इस्लाम कबूल किया तो उसके बाद किसी ने उससे ये नहीं कहा कि माजी में तो तुम ये करते थे, अब तुम ये कर रहे हो। कोई अगर आपसे ये कहता है कि जी पहले तो आप उस सिस्टम का हिस्सा थे, आज आपको ये बातें याद आ गई है, तो यार दिस इज इट ऑलवेज हैपन्स विद एवरी पर्सन इन लाइफ। कैट स्टीवन सारी उम्र टॉप सिंगर रहा है, लेकिन अब 70s के बाद यूसुफ इस्लाम बन गया जाता है। अभी आपको पता है कि he's back on with his, मैंने भी परसों ही उसकी परफॉर्मेंस देखी, वो वापस अपने गिटार और उस पर आ गया, लेकिन ही इज सिंगिंग फॉर अ कॉज। वो ये है कि पहले तो उसने बिल्कुल एक रिजेक्ट कर दिया था ना कि ये तरीका ही नहीं है, अब मैंने देखा है कि वो पतलून चतलून वापस उसमें गिटार शिटार, और लेकिन वो गा जो गाने गा रहा है वो प्रेज ऑफ अल्लाह एंड ऑल दोस आइडियोलॉजीज। और इसी तरह लियोपोल्ड वेस मोहम्मद असद बन गए जाके, इसी तरीके से मार्टिन लिंक्स जो हैं वो अबू बकर सिराजुद्दीन बन गए जाके। तो इसी जब ये सारे लोग कन्वर्ट होते हैं जिंदगी के आधे दौर पे, मोड़ पे जाके, तो ये इस बात के ताने नहीं दिए जाते कि पहले तुम इस तरह किया करते थे और अब तुम क्या कर रहे हो। द पॉइंट इज कि हिदायत अल्लाह की तरफ से होती है, इंसान खुशनसीब है कि उसकी जिंदगी का सांस बंद होने से पहले अल्लाह उसको हिदायत दे दे, और इंसान को इस मौके की कदर करनी चाहिए जो सांस उसको मिला हुआ है। एनीबॉडी हु वांट्स टू ब्रिंग अराउंड चेंज, पहले उसको चेंज अपने वजूद में लाना, क्योंकि जमाने के जो हालात हैं इस वक्त वो बहुत मुश्किल हैं, बहुत बड़ा चैलेंज है अपने आप को। दरिया है जिसमें आपको बहा के ले जाएंगे, यानी इट्स लाइक तेज दरिया में आपको अगेंस्ट द टाइड अगेंस्ट द करंट स्विम करना है। नोबडी वॉन्ट्स टू डू दैट बिकॉज इट स्ट्रगल, बिकॉज इट डिफिकल्ट। लेकिन इकबाल क्या कहते हैं कि तुंदी बादे मुखालिफ से ना घबरा आया होगा, ये चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए, अगर हेडविंड ना हो जहाज पे तो जहाज कभी टेक ऑफ ना करे। अब ये एटीट्यूड की बात है, एक एटीट्यूड ये है कि हेडविंड बहुत ज्यादा है, लेट्स मेक इट अ टेलविंड, उसके साथ साथ चल जाते हैं। दूसरा ये नो, विल कट थ्रू इट, विल मेक अवर वे थ्रू। और यही गैरतमंद दलेर लोग जो तारीखें तब्दील करते हैं उनमें ये एट्रीब्यूट यूनिक होता है, उनके नजदीक शिकस्त हम मानना कोई मायने नहीं रखता। गोइंग अगेंस्ट द ग्रेन, दे ऑलवेज गो अगेंस्ट द टाइड। आपको जो फर्क नजर आएगा उस शख्स में कि जो कुछ भी नहीं है, जिसका नाम भी तारीख नहीं जानती, और उस शख्स का जिसने तारीखें तब्दील कर दी, तारीखें तब्दील करने वाले ऑलवेज वेंट अगेंस्ट द टाइड। वाओ, आई डोंट नो द क्वेश्चन वी गोना आस्क पीपल के you want people jo swim with the tide or go against the tide, because I see it in everyday aajkal ke jitne bhi log hain, jitne bhi naujawan log hain, unke liye sabse bada lamha e fikri yahi hai ki wo shayad samajhte hain ki wo is puri jo baatein hum is program ke upar kar rahe hain iqbal ki doctrine ke hisab se aur islam ki doctrine ke hisab se, वो समझते हैं कि वो उनके लिए करना नामुमकिन है, बिकॉज वो अपने इस जिंदगी के अंदर, इस दलदल के अंदर इतना फंस चुके हैं कि उनके लिए निकलना शायद बहुत मुश्किल है, अगर इम्पॉसिबल नहीं तो बहुत मुश्किल है, और वो मुश्किल काम कोई करना नहीं चाहते। और आई कैन सी द पॉइंट हियर, जब हकीम साहब ये सब बातें बताते हैं कि ये करना बहुत जरूरी है, जस्ट टू रियलाइज योर ओन सेल्फ के व्हाट यू आर केपेबल ऑफ। एंड विद दैट वी गोना गो ऑन अ ब्रेक, एंड आफ्टर द ब्रेक वी गोना कम एंड कंक्लूड द शो। वेलकम बैक जी हकीम साहब। देखिए वही बात जो आप कर रहे थे कि जो टाइट के खिलाफ जाने वाली बात है, माशरे का हाल क्या बना हुआ है। इकबाल ने अहरार खुदी में उस वक्त भी यही हाल था जो एनालाइज करते हुए कहते हैं कि देखे, शेख दर इश्क बुता इस्लाम बाग रिश्ता तस्बी अजनार साख, जो शयूख हैं जो उलमा हैं उनका आलम यह है कि उन्होंने बुतों की मोहब्बत में
सोशलिज्म की मोहब्बत में, नेशनलिज्म की मोहब्बत में, कम्युनिज्म की मोहब्बत में, कांग्रेस की मोहब्बत में, उन्होंने अपने बुतों की मोहब्बत में इस्लाम हाथ से छोड़ दिया और जो उनकी तस्बीह थी उसके अंदर उन्होंने हिंदुओं के बुत पिरो लिए जाके। और बूढ़े लोगों का आलम यह है, देखिए तस्वुर यह किया जाता है कि इंसान सफेद बाल हो गए तो उसने ये बाल तजुर्बे से सफेद किए होंगे, जिसकी वजह से समझदारी की बातें करेगा। जब माशरे के बूढ़े जाहिलों वाली बातें करने लगे तो इकबाल उस पर कहते हैं कि हाल ये है हमारे बुजुर्गों का कि बूढ़े लोग सिर्फ इसलिए बुजुर्ग हैं कि बाल सफेद हैं, वरना बातें उनकी बुजुर्गी वाली नहीं है, छोटे बच्चे उन पर हंस रहे हैं। और इस हालत की वजह से इकबाल ने वो दुआ की थी कि जवानों को पीरों का उस्ताद करते, या अल्लाह जमाने के अंदाज बदले, जमाने के अंदाज बदले गए। वो शायद आपने भी गाया था ये कि जमाने को अंदाज बदले गए और नया राग है साज बदले गए, फिरत को गुलामी से आजाद कर, जवानों को पीरों का उस्ताद कर। ब्यूटीफुल। तो खिरत को गुलामी से आजाद कर का मतलब ही यही था उस वक्त। खिरत कहते हैं अकल को, इंटेलेक्ट को, कि इंटेलेक्ट गुलाम हो गई है लोगों की। जो बड़ी जनरेशन है, जो बड़ी जिसने अंग्रेजों की गुलामी की, अंग्रेजों के निजाम में पड़े हुए सिस्टम को देखा हुआ है, वो सोच भी नहीं सकते हैं कि हम इसको तोड़ कैसे सकते हैं। हाउ कैन वी स्विम अगेंस्ट द टाइड। मगर नौजवान कर सकते हैं, बिकॉज उनमें जज्बा होता है, प्योरिटी होती है, जोश होता है, जुनून होता है, नाइव होता है, नाइव होते हैं टू सम एक्सटेंट। और ये नाइविटी उनकी प्योर होती है, प्योरिटी होती है, दैट कुड बी स्ट्रेंथ, सिंसियरिटी है, सच्चाई है ये। और इसीलिए इकबाल का भी एम्फोसिस नौजवानों के ऊपर है। और हम भी जो पैगाम, अगर हमारा मिशन आप जो जानते हैं इसको, कि जो सबसे ज्यादा वाइल्ड फायर की तरह ये फैल रहा है दुनिया में, तो नौजवानों में फैल रहा है। बिल्कुल। और उन नौजवानों में खासतौर पर कि जो यूरोप और मगरिब को अच्छी तरह देख चुके हैं, वो समझते हैं इस बात को कि मगरिब का बैंकिंग सिस्टम, उसका पॉलिटिकल सिस्टम, उसका सोशल ऑर्डर, उसने इंसानियत को कितना जलील कर दिया, तबाह बर्बाद कर दिया। जिस तरह के कल एक साहब जो आपसे सवाल पूछ रहे थे कि जी क्या हमें इन लोगों का एथिक, वर्क एथिक को नहीं देखना चाहिए, अमित, दैट वॉज अ वेरी गुड क्वेश्चन इन द सेंस कि जी ये जो लोग हमारे पे अब कब्जा करके बैठ गए पूरी दुनिया के ऊपर, और इनके एथिक, इनके वर्क एथिक को हमें देख के करना चाहिए कि वी शुड लर्न फ्रॉम समथिंग फ्रॉम देयर वर्क एथिक, उस पर आपने जवाब दिया था। वर्क क्या वर्क एथिक, कि उन्होंने अपनी दवाइयां बेचने के लिए करोड़ों इंसानों को एड्स में मुब्तला कर दिया, अपने खाने की सप्लाईज बेचने के लिए अरबों इंसानों को भूखा मार दिया। व्हाट वर्क एथिक्स? That's not ethics. That's crime. That's crime against humanity. That's iblis. That's shaitaniyat. You see, that's satanic. ये मगरिब के जो पूरा निजाम है, जो अपने खंजर से बाप खुदकुशी कर रहा है, इस जिसकी रगे जहां पंजे यहूद में है, उसकी कोई वर्क एथिक्स नहीं है। इसलिए कि ये दीन छोड़ चुके हैं, इसलिए कि मोरालिटी छोड़ चुके हैं, अखलाकियात छोड़ चुके हैं। इंसान जब देखता है ना तो मायूस हो जाता है। उस वक्त भी लोग मायूस होते थे, तो इकबाल ने यही बात कही नौजवानों को मुखातिब करके, बड़ी खूबसूरत है। नाला फरियाद मातम ताको जाओ, सीना को भी हाय पहम ताको जा, कब तक तुम रोते रहोगे, पीटते रहोगे अपने आप को कि ये मुसीबतें हैं, हालात कैसे ठीक होंगे, कौन ठीक करेगा, लीडर कहां से आएगा, और कब तक तुम आतम करते रहोगे अपना। देखिए इकबाल की डॉक्ट्रिन क्या है, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। हम इसको समराइज कर देते हैं। इकबाल की नजर में कायनात में जो तब्दीली आनी है वो आपकी अपनी स्ट्रैटेजी, टैक्टिक्स, प्लानिंग से आनी है। इट्स नॉट गोइंग टू हैपन ऑन इट्स ओन। कोई आपकी, अगर किसी दूसरे ने आपके लिए प्लान किया तो वो फिर अपने लिए, फिर वो अपने लिए प्लान कर रहा है, आपके लिए नहीं कर रहा है। जो कि 250 साल से हो रहा है, एग्जैक्टली जो बल्कि हजारों साल से हो रहा है, लेकिन इस वक्त मॉडर्न एज में यही हो। अगर तुम मातम करते रहोगे, और इस वक्त 99% लोगों का हाल अपने आसपास में देख लीजिए, माशरे की बुराइयों को गालियां दे रहे हैं, हंगामे कितने हैं, दहशतगर्दी फैली हुई है, करप्शन इतनी है, लीडर करप्ट है, कहां से आएगा, कहां से जाएगा, एवरीबडी इज क्राइंग ओवर दिस। लेकिन हु इज गोइंग टू बी द एजेंट ऑफ चेंज? वेरी फ्यू, बिकॉज उसके लिए कुर्बानी देनी पड़ती है, उसके लिए स्टैंड लेना पड़ता है, उसके लिए कुफर के आगे खड़ा होना पड़ता है, उसके लिए चाहे वो कुफर हमारे हुक्मरान हो, या वो कुफर बैतुल्ला महसूद हो, या कुफर दहशतगर्द हो, या ज़ायनिस्ट हो, या बैंकिंग सिस्टम हो, या कुफर का, ये जिस मर्जी फॉर्म में वो सामने आए, समबडी विल हैव टू टेक अ स्टैंड एंड रिस्क हिमसेल्फ, रिस्क हिज फैमिली, रिस्क हिज कैरियर। क्योंकि याद रखो ये जो फॉर मॉडर्न पीपल आइडेंटिफाइंग द कुफर ऑल्सो, देखिए कुफर भी तो शक्लें चेंज कर करके आता है। देखिए हर कुफर की रिकग्निशन इकबाल ने कराई है, हम आगे चलेंगे इसको, हमने डिस्कशन की भी है पास में इसको। सो द पॉइंट इज कि अब डॉक्ट्रिन इकबाल की यही है कि मातम बंद करें, वी आर गोइंग टू रिवाइव, एंड वी आर गोइंग टू रिवाइव अल्लाह के फजल से, बाय आर ओन स्ट्रेंथ, बाय आर ओन स्ट्रेटजी, बाय आर ओन प्लानिंग। दैट्स वॉट गोइंग टू क्रिएट इकबाल का पाकिस्तान, नथिंग एल्स। दैट्स ब्यूटिफुल, एंड आई होप, बिकॉज व्हाइल ही सेज ऑल दीज थिंग्स and I can feel it, और वो एक एनर्जी कमरे में, और मुझे पता है कि ये एनर्जी ट्रांसफॉर्म होकर टीवी स्क्रीन से बाहर डेफिनेटली जा रही है, और आप लोग भी इसको फील कर रहे हैं, और ये डॉक्ट्रिन जो है वो गोना स्टिक टू इट, दिस रेवोल्यूशन विल बी टेलीवाइज्ड। थैंक यू वेरी मच।